दोस्तों, ड्रीम डिटेल वर्ल्ड में आपका स्वागत है। और कल पूरी नाइट काम करने के बाद एक वीडियो मैंने हालांकि नहीं डाला था वीडियो, या जो भी है, आपको ये मालूम होगा कि 6605 में S2 वाला जो कार्ड होता है जिसमें एक रेगुलेटर लगी रहती है, जिससे वोल्टेज आती है, वो कार्ड मार्केट में पूरी तरह से छाने वाले हैं, क्योंकि उसके डीलर ने कंफर्म कर दिया कि ये कार्ड बिकेगा। और उसमें क्या दिक्कत थी, हमारे डीलर से बात हो गई, क्योंकि मैं दिल्ली में था तब मैं इस डीलर के पास काम करता था, तो ये टेक्निकली अप्रूव हो चुकी है और मैं इसी के बारे में आज वीडियो डाल रहा हूँ। तो आप लोग अलर्ट हो जाएं, जिन भाई लोग को MPG4 का काम करना है और MPG4 का कार्ड का रिपेयरिंग कराना है या MPG4 कार्ड का सेट चाहिए, उसके लिए वीडियो को बड़ी ध्यान से देखिए, क्योंकि अभी ऑक्शन चल रहा है DD फ्री डिश MPG4 का। मार्च में ऑक्शन चलेगा और 12 मार्च तक क्लियर हो जाएगा। 1 अप्रैल से चैनल आ जाएंगे, तो उसके लिए तैयारी चल रही है और हमने S2 कार्ड लाने का फैसला कर लिया है और हमारे पास उचित रेट में आपको मिलेंगे, नए भी और रिफर्बिश भी। इस टाइम मैं रिफर्बिश पे बना रहा हूँ, रिफर्बिश की कंडीशन भी देखेंगे और आपको मैं इस कार्ड के बारे में थोड़ा अवेयरनेस बताना चाह रहा हूँ। ये कार्ड जब आया था और आज के डेट में क्या है, वो चीज़ के बारे में बात करेंगे। वीडियो लंबी होगी, कोई बात नहीं, लेकिन पूरा वीडियो ध्यान से देखो। तो ये है S2 कार्ड और ये हमने पैनल लगा रखा है खुला करके। ये है देखो S2 कार्ड। पहले इसको मैं कार्ड का नाम दिखा दूँ, GX66/S2 20/220/720। ठीक है जी। इस कार्ड में शुरू से ही अच्छा था। इस कार्ड में एक तो सॉफ्टवेयर बिल्कुल ये रहता है, और देखिए ये रेगुलेटर आईसी जो थी, जो पहले आती थी, ये रेगुलेटर आईसी दूसरी कंपनी से मंगाई जाती थी। ये मैं बात जो बता रहा हूँ आपको, इंटरनल बात बता रहा हूँ। इस कार्ड में जितने भी फॉल्ट आए हैं, ज़्यादातर इस आईसी की वजह से आए हैं और ये आईसी अब बिल्कुल परफेक्ट हो रही है, क्योंकि ये आईसी अब बहुत जगह लगने लगी है और बहुत कंपनियां यूज कर रही है। केवल इसी में नहीं, बल्कि MPG2 के कार्ड भी कुछ आए हैं पगारिया वगैरह के, उसमें भी ये लगता है। इसका नंबर है 1506-15060। ठीक है जी। तो हम आइए इस कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं। अब ये कार्ड आने जा रहा है, तो इस कार्ड में अब ये आईसी अब ख़राब बहुत कम निकलेगी में। देखिए, कोई इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है तो उसमें कोई रेगुलेटर है, सारा लोड है तो ख़राब होगा, लेकिन अभी पार्ट्स भी अवेलेबल हो चुका है मार्केट में और ये रिपेयर हो जाएगा आसानी से। पहले लोग डरते थे कि इसको करेंगे तो फिर ये बेकार हो जाएगा, लेकिन अब ऐसी बात नहीं है। आईसी आ गई है मार्केट में, बिल्कुल खूब मिलती है। जिन भाई को चाहिए हमसे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ठीक है। तो अब देखिए, हम आज बता रहे हैं, मेरे पास बहुत सारे ऐसे कुछ कार्ड जमा हो गए हैं जो कि इस समय में मैं बाद में रखता गया। तो इसमें कार्ड में क्या दिक्कत हो रही है कि वोल्टेज सभी सही होने के बावजूद भी कार्ड ऑन नहीं हो रहा है। आप देखना चाहेंगे, पहले मैं बताता हूँ आपको। जैसे मालूम होगा कि जैसे भी MPG मीटर मैंने ऑन कर रखा है, अभी बार बार मैं मीटर इधर घुमाऊँगा और इधर घुमाऊँगा, क्योंकि मेरे हाथ में मोबाइल है, तो आपको मैं दिखाऊँगा एक एक करके। सबसे पहले यहाँ देखिए, मैंने पावर स्विच ऑन किया, यहाँ पर देखिए पावर बत्ती जल गई, लेकिन ये कार्ड चालू नहीं हुआ। ठीक है। तो स्टार्टिंग से देखते हैं, यहाँ पे कितनी आनी चाहिए इनपुट। आप देख सकते हैं 11.8 वोल्टेज। ठीक है जी। ठीक है। उसके बाद आपकी पहली वोल्टेज जो यहाँ होनी चाहिए, और जब मैं हमेशा एक चीज़ बता रहा हूँ, बहुत लोग आपको वीडियो में नहीं बताए होंगे, कार्ड ये जहाँ भी ये ड्रम लगा रहा हुआ है ना, तो इसमें अब दोनों साइड वोल्टेज नापे। इधर देखिए कितना आएगा, 5.2, मतलब ये वोल्टेज आ रही है। और इधर साइड कितना बन रहा है, 4.6। ये मैंने नापा हुआ है कि जो कार्ड चालू होता है उसमें भी इतना ही रहता है। ठीक है। 4.5 है। यहाँ पे देखिए आएगा 11.7। ठीक है। और इसी जगह कॉइल के दूसरे पॉइंट पे यहाँ पे आएगा, तो ये हो गई 5, ये 5 वोल्ट वाली, ये 12 वोल्ट। ये 3.3 इधर साइड में रहेगी। आप देखना चाहेंगे, देख सकते हैं 3.3। और यहाँ पर 1.1 रहेगी ये वाले कॉइल पे। ये 4 वोल्टेज होती है इसके अंदर। आप देख लीजिए 1.1 वोल्टेज है। ठीक है। मेमोरी पे भी दोनों साइड वोल्टेज है, आप देख सकते हैं, मास्टर कॉपी किया हुआ है। अब दिखा दूँ आपको, ये देखिए 3.3। पिन नंबर 1 पे भी स्टैंड बाई के लिए देखिए, यहाँ 1 नंबर पिन पे यहाँ पे भी आपकी वोल्टेज बन रही है। देखिए ये अभी वोल्टेज यहाँ नहीं बन रही है। ठीक है। तो ये चीज़ अभी आपकी, ये इसमें वोल्टेज होने के बाद भी कार्ड ऑन नहीं हो रहा है। सॉफ्टवेयर मैंने ओके कर रखा है,
फिर भी ऑन नहीं। चिप भी मैंने नहीं लगाई है, चिप खोल करके मैंने नहीं लगाई है ओके कार्ड में से, फिर भी कार्ड ऑन नहीं हुआ। मुझे पता था कि चिप वो भी सही है, फिर भी मैंने पक्का अपना फॉल्ट को यकीन करने के लिए मैंने ये लगा लिया। वो चिप जिसमें लगाया उसमें वो हो गया, कोई दिक्कत नहीं। तो अब इस कार्ड में दिक्कत क्या है, बहुत भाई लोग परेशान हैं और मैं खुद परेशान हूँ। दूसरे की मैं क्या बात करूँ, मैं खुद परेशान हूँ। कल पूरा रात ख़राब किया, तो अभी मेरा ये डिसीजन हो गया है कि इस कार्ड को मैं करूँगा और इसका पार्ट 2 वीडियो जब बनाऊँगा तो सारे मेरे पास कभी जब भी 25 कार्ड मैंने रखे हैं या 27-28 कार्ड मेरे पास हो चुके हैं, तो सब इसी तरह के कंडीशन के हैं। तो मैं अभी वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इस कार्ड को हैंडल कैसे करें। लेकिन इतना जान ले कि यहाँ पे 5 वोल्ट, यहाँ पे 12 वोल्ट, यहाँ पे 3.3 वोल्ट और यहाँ पे 1.1 वोल्ट बनती है। यही 4 वोल्ट है, तो ये आईसी सही मानी जाएगी। एक चीज़, प्रोग्राम से हमेशा कॉपी करके लगाए, मेन आईसी होती है। और यहाँ पर भी आपको 11 वोल्ट बन रही है, आप देख सकते हैं। और यहाँ वोल्टेज आउट हो रही है, आप मेरे मीटर में देख सकते हैं LNB से वोल्टेज आउट हो रही है। तो ये कार्ड ऑन क्यों नहीं हो रहा है, ये क्वेश्चन है। तो ये नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और आप लोग को हमेशा बता रहा हूँ, देखिए इस तरह का रिफर्बिश कार्ड हमारे पास आपको 250 रुपये में मिल जाएगा, 250 में। और इस तरह का नया कार्ड जो आएगा वो अभी मार्च में आने के बाद रेट में बता दूंगा। लेकिन ये अभी रिफर्बिश अगर मेरे पास ओके हुआ तो 250 में मिल जाएगा। फ़िलहाल रेडी नहीं है, ये रेडी करने की कोशिश करूँगा। तो आई होप ये आप इसके लिए नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए तैयार रहेंगे। इतनी जानकारी के साथ आप अभी इस काम को यहीं पे रोकेंगे और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें। थैंक यू।